सभी भाइयों को राम राम भाई। आज नए कबूतर आए पंजाब से, छतरी वाले। पूरी पट्टी खोल ले ऐसे, हाँ पूरी खोल ले। ये सारा नया माल आया भाई आज पंजाब से। 2 चिट्ठी आई है भाई, एक से एक खाली कर दी। सिर्फ 400 में छाट के भाई कबूतर पंजाबी छतरी के गारंटी वाले। 400 में छाट के लो। पक्के छल्ले वाले भी इसमें भाई सब बूढ़े बड़ाए कबूतर है, छतरी के लगे लगाए। जिन भाइयों को चाहिए हो दुकान पे आ सकता है। अपना पता है सोनीपत बस स्टैंड। सारे कबूतर एक से एक बढ़िया कबूतर आए भाई, छतरी के लगे लगाए गारंटी के साथ भाई। उड़ान के कबूतर सारे 400 में छाट के लो भाई। कोई भी कबूतर लो 400 में। गाली पेटी